ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक बार नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। यह वीडियो बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आज आपको बताने वाले हैं कन्या राशि वाले लोगों के लिए आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है वीडियो, और आप सबको किस प्रकार से कौन से बड़े फायदे होंगे, कैसे आपको क्या करना है आज के दिन, आप सबको सारी बातें बताने वाले हैं। आप सुनकर बड़ी खुशी महसूस करेंगे। जानबूझकर अपनी गलती नहीं करिए। कैसे आपको क्या करना वो सारी बातें आपको बताएंगे। बस आप इस वीडियो को पूरा देखें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। अवांछित विचार दिमाग में छा सकते हैं। खुद को शारीरिक व्यायाम का मजा लेने दें, क्योंकि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। जिन व्यापारियों के संबंध में विदेश से हैं उन्हें आज धन हानि होने की संभावना है, इसलिए आज के दिन सोच समझकर चले। एक बेहतरीन शाम के लिए रिश्तेदार दोस्त घर आ सकते हैं। रोमांस के लिए बढ़ाएंगे कदम असर नहीं दिखाएंगे। कारोबारी आज कारोबार में ज़्यादा अपने परिवार के लोगों के बीच समय बिताना पसंद करेंगे। इससे आपके परिवार में सामंजस्य बनेगा। आपके जीवन साथी की ओर से मिला कोई खास तोहफा आपके खिन मन को खुश करने में काफ़ी मददगार साबित होगा। आज आप बच्चों के साथ बच्चों के जैसा ही व्यवहार करेंगे, जिससे आपके सारे दिन आपसे चिपके रहें। उदास और अवसादग्रस्त ना हो। आज धन आपके हाथ नहीं टिकेगा। आपको धन संचय करने में आज बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कोई दोस्त अपनी निजी समस्याओं के समाधान के लिए आपसे मंशरा मांग सकता है। अपने प्रिय की ईमानदारी पर शक ना करें। अपने मन पर काबू रखना सीखें, क्योंकि कई बार आप मन की मानकर अपना कीमती समय बर्बाद कर देते हैं। आज भी आप ऐसा कुछ कर सकते हैं। यह शादीशुदा जिंदगी के सबसे खास दिनों में से एक है। आपको प्रेम की गहराई का अनुभव करेंगे। टीवी पर फिल्म देखना और अपने नज़दीकी लोगों के साथ गप्पे मारना, इससे बेहतर और क्या हो सकता है। अगर आप थोड़ी कोशिश और करें तो आपके दिन कुछ इसी तरह गुजरेगा। खाने पीने की ऐसी चीज़ों से बचने की कोशिश करें जिनमें कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादा मात्रा है। आज आपको किसी अज्ञात स्रोत से पैसा प्राप्त हो सकता है, जिससे आपकी कई आर्थिक परेशानियां दूर हो जाएगी। सबको अपनी महफिल में दावत दें, क्योंकि आपके पास अतिरिक्त ऊर्जा है जो आपको किसी पार्टी या कार्यक्रम का आयोजन करने के लिए प्रेरित करेगी। संभव है कि आज आप अपने प्रिय को टॉफी और चॉकलेट वगैरह दें। यात्रा करना फायदेमंद लेकिन महंगा साबित होगा। आज आपके वैवाहिक जीवन के सबसे अच्छे दिनों में से एक हो सकता है। किसी ऐसे शख्स का फोन आ सकता है जिससे आप बहुत लंबे समय से बात करना चाहते हैं। बहुत सी पुरानी यादें ताज़ा हो जाएगी और आप समय से पीछे लौट जाएंगे। दोस्तों का रूप सहयोगी रहेगा और वे आपको खुश रखेंगे। जो व्यापारी अपने कारोबार के सिलसिले में घर से बाहर जा रहे हैं वो अपने धन को आज बहुत संभाल कर रखें। धन चोरी होने की संभावना है। यह वक्त इस बात को समझने का है कि गुस्सा छोटा पागलपन है और यह आपको भारी नुकसान की तरफ धकेल सकता है। किसी छोटी मोटी बात को लेकर भी आपके प्रिय से आपकी नोकझोंक हो सकती है। इस राशि के लोग बड़े ही दिलचस्प होते हैं। ये कभी लोगों के बीच रहकर खुश रहते तो कभी अकेले में। हालांकि अकेले में वक्त गुजारना इतना आसान नहीं है, फिर भी आज के दिन कुछ समय आप अपने लिए जरूर निकाल पाएंगे। संभव है कि आपके जीवन साथी की वजह से आपकी प्रतिष्ठा को थोड़ी ठेस पहुंची। आपकी खूबियां आज लोगों के बीच आपको प्रशंसा का पात्र बनाएगी। अपने जीवन साथी के मामले में गैर जरूरी टांग अड़ाने से बचें। अपने कम से कम रखना बेहतर रहेगा। कम से कम दखल दें, नहीं तो इससे निर्भरता बढ़ सकती है। पैसों की कमी आज घर में कलह की वजह बन सकती है। ऐसी स्थिति में अपने घर के लोगों को सोच समझकर बात करें और उनसे सलाह लें। एक मजेदार शाम के लिए दोस्त आपको अपने घर बुलाएंगे। प्यार मोहब्बत के मामले में दबाव बनाने की कोशिश ना करें। चीज़ें और लोगों की तेजी से परखने की क्षमता आपको दूसरों के आगे बनाए रखेगी। खर्चों को लेकर जीवन साथी से तनातनी संभव है। मुश्किल के दिन अब खत्म हो गए हैं। अब आपको अपने जीवन को नई दिशा देने के बारे में विचार करना चाहिए। आप मानसिक और शारीरिक तौर पर थकान महसूस कर सकते हैं। थोड़ा सा आराम और पौष्टिक आहार आपके ऊर्जा स्तर को उठाए रखने में अहम साबित होगा। जिन लोगों को आप जानते हैं उनके जरिए आपको आमदनी के नए स्रोत मिलेंगे। एक पारिवारिक आयोजन में आप सभी के ध्यान का केंद्र होंगे। आपके प्रिय के कड़वे शब्दों के कारण आपका मूड खराब हो सकता है। जीवन साथी के साथ वक्त बिताने के लिए आज आप ऑफिस से जल्दी निकल सकते हैं, लेकिन रास्ते में अत्यधिक जाम की वजह से आप ऐसा करने में समर्थ नहीं हो पाएंगे। मुमकिन है कि वैवाहिक जीवन में ठहराव से तंग आकर आपका जीवन साथी आपके ऊपर फूट पड़े। जरूरत से ज़्यादा सोना आपकी ऊर्जा को खत्म कर सकता है, इसलिए खुद को सक्रिय रखें। आज के दिन ऐसे काम करने के लिए बेहतरीन हैं जिन्हें करके आप खुद के लिए बारे में अच्छा महसूस करते हैं। आपके माता पक्ष से आज आपको धन लाभ होने की पूरी संभावना है। हो सकता है कि आपके मामा या नाना आपकी आर्थिक मदद करें। रिश्तेदार के साथ अपने संबंधों को फिर से तरोताजा करने का दिन है। आज किसी ऐसे इंसान से मिलने की संभावना है जो आपके दिल को गहराई से छुएगा। कार्यक्षेत्र में आज आप अपने काम में प्रगति देखेंगे। गपबाजी और अफवाहों से दूर रहें। आपको खुश करने के लिए आपका जीवन साथी काफ़ी कोशिश कर सकता है। आपका तनाव काफ़ी हद तक खत्म हो सकता है। आज के दिन आपको धन लाभ होने की पूरी संभावना है, लेकिन इसके साथ ही आपको दान पुण्य भी करना चाहिए, क्योंकि इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी। आपका मजाकिया स्वभाव सामाजिक मेलजोल की जगहों पर आपकी लोकप्रियता में इजाफा करेगा। आपको अपनी ओर से सबसे अच्छा बर्ताव करने की जरूरत है, क्योंकि आपके प्रिय का मूड बहुत अनिश्चित होगा। बिना गहराई से समझे बुझे किसी व्यावसायिक दस्तावेज पर हस्ताक्षर ना करें। आपका खाली वक्त आज किसी गैर जरूरी काम में खराब हो सकता है। आपके जीवन साथी की कामकाज को लेकर व्यवस्था आपकी उदासी का कारण बन सकता है।
धार्मिक और आध्यात्मिक रुचि के काम करने के लिए अच्छा दिन है। आर्थिक तंगी से बचने के लिए अपने तयशुदा बजट से दूर ना जाएं। सबको अपनी महफिल में दावत दें, क्योंकि आपके पास अतिरिक्त ऊर्जा है जो आपको किसी पार्टी या कार्यक्रम का आयोजन करने के लिए प्रेरित करेगी। आपको अपनी रसिक कल्पनाओं पर अधिक गौर करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि संभव है कि वे आज सच हो जाएं। आज आप एक टीम का नेतृत्व करने के लिए मजबूत स्थिति में होंगे और लक्ष्य को पाने के लिए मिलकर काम करेंगे। जो लोग बीते कुछ दिनों से काफ़ी व्यस्त थे, उन्हें आज अपने लिए फुर्सत के पल मिल सकते हैं। रिश्ते ऊपर स्वर्ग में बनते हैं और आपका जीवन साथी आज ये साबित कर सकता है। आज आप ऊर्जा से लबरेज होंगे। आप जो भी करेंगे आप उसे आधे वक्त में ही कर देंगे। जितना वक्त आप अक्सर लेते हैं, आपके आसपास भी पैसा पर्याप्त मात्रा में होगा और इसके साथ मन में शांति भी होगी। अपने परिवार के पर्याप्त समय दें, उन्हें महसूस होने दें कि आप उनका ख्याल रखते हैं। उनके साथ अच्छा वक्त बिताएं और शिकायत करने का मौका ना दें। प्यार में अपने अशिष्ट बर्ताव के लिए माफ़ी मांगें। आप में बहुत कुछ हासिल करने की क्षमता है, इसलिए आप अपने रास्ते में आने वाले सभी मौक़ों को झट से दबोच लें। उन लोगों से मेलजोल बढ़ाने से बचें जिनके साथ आपका वक्त खराब होता है। आपकी व्यस्त दिनचर्या के चलते आपका जीवन साथी आपके ऊपर शक कर सकता है, लेकिन दिन के अंत तक वो आपकी बात समझेगा और आपको गले लगाएगा। दूसरों की आलोचना में समय खराब ना करें, क्योंकि इसका बुरा असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। माता पिता की मदद से आप आर्थिक तंगी से बाहर निकलने में कामयाब रहेंगे। आप में से कुछ गाने या घरेलू सामान खरीद सकते हैं। आज आप कुछ अलग किस्म के रोमांस का अनुभव करेंगे। आपका वचनवादी स्वभाव आलोचना की वजह बन सकता है। आज आपको अपने ससुराल पक्ष से कोई बुरी खबर मिल सकती है, जिसके कारण आपका मन दुखी हो सकता है। आप काफ़ी समय से सोच विचार करने में गंवा सकते हैं। किसी बच्चे या बूढ़े के स्वास्थ्य को लेकर हुई परेशानी अप्रत्यक्ष रूप से आपके वैवाहिक जीवन को प्रभावित कर सकती है। आपका सबसे बड़ा सपना हकीकत में बदल सकता है, लेकिन अपने उत्साह को काबू में रखें। कोई ज़्यादा खुशी भी परेशानी का सबब बन सकती है। सट्टेबाजी से फायदा हो सकता है। आपका गर्मजोशी भरा बर्ताव घर में माहौल खुशनुमा कर देगा। कुछ ही लोग ऐसे इंसान के आकर्षण से बच सकते हैं जिसके पास इतनी प्यारी मुस्कान हो। जब आप लोगों के साथ होंगे तो आपकी फूलों की तरह चारों ओर फैलेगी। आपका प्रेमी आज आपको बातों को सुनने से ज़्यादा अपनी बात को कहना पसंद करेगा, जिसकी वजह से आप थोड़े खीन हो सकते हैं। जो कला और रंगमंच आदि से जुड़े हैं, उन्हें आज अपना कौशल दिखाने के लिए कई नए मौके मिलेंगे। काम को समय पर निपटाकर जल्दी घर जाना आज आपके लिए अच्छा रहेगा। इससे आपके परिवार वालों को भी खुशी मिलेगी और आप भी तरोताज़ा महसूस करेंगे। आपका जीवन साथी आपका कमजोरी को सलाहेगा और आपको खुद सुखद अनुभूति देगा। जो धुंध आपके चारों तरफ छाई हुई है और आपकी प्रगति को बाधित कर रही है, उससे बाहर निकलने का समय है। आपके पास आज पैसा भी पर्याप्त मात्रा में होगा और इसके साथ मन में शांति भी होगी। आपको ऐसी गतिविधियों में संलग्न होने की जरूरत है जहां आपको अपने समान रुचियों के लोगों से मिलने का मौका मिले। आपका रूमानी संबंध आज थोड़ी परेशानी में पड़ सकता है। प्रतिस्पर्धा में बढ़त के लिए व्यवसायियों को नई योजना और रणनीति के काम करने की जरूरत है। आज आप ऑफिस से घर से बाहर वापस आकर अपना पसंदीदा काम कर सकते हैं। इससे आपके मन को शांति मिलेगी। आपकी भागदौड़ भरी दिनचर्या के कारण आपका जीवन साथी खुद को दरकिनार महसूस कर सकता है, जिसका इजहार शाम को होना मुमकिन है। सखी स्वभाव के चलते आपका हर मुंह देखना पड़ सकता है। दीर्घावधि मुनाफे के नजरिए से स्टॉक और म्यूचुअल फंड में निवेश करना फायदेमंद रहेगा। अपने जीवन साथी को बोझ दूर करने के लिए घरेलू कामकाज में हाथ बटाएं। इससे आपका स्वास्थ्य में काम करने का आनंद मिलेगा और जुड़ाव महसूस होगा। आज वे कपड़े ना पहने जो आपके प्रिय को पसंद ना हो, नहीं तो मुमकिन है कि वह आहत महसूस करें।